तो हेलो फ्रेंड आर मेटा ना वीडियो पे जो मोस्ट वेलकम ना फ्रेंड तेज ना वीडियो रे आपे जुदी मेटा यूट्यूबर कना पे एनखान दो तीना गान साउंड इफेक्ट को लगती है जहां दो यूट्यूब क्रिएटर को लगिन साउंड इफेक्ट लगती है और आपे जुदी आपे बैकग्राउंड रे साउंड इफेक्ट पे लगा एनखान दो आपे वीडियो हो कटे अट्रैक्टिव बुझा और नापाय बुझा तो ओना लगिन तापे साउंड इफेक्ट लगाव लगती कना तो उनका साउंड इफेक्ट अगुते नहीं है एकना जहां दो आपे जुदी कॉमेडी वीडियो को पे बना बाका शॉर्ट वीडियो को पे बना तो उनको को लगिन में अड़ी जबरदस्त ना साउंड इफेक्ट कमी रह जुआ और जुदी ओना साथ आपे रोस्टिंग वीडियो को पे बना तो उनको को लगिन ना साउंड इफेक्ट दो अड़ी नापाय जा तो ना वीडियो रे ले आपे चेक साउंड इफेक्ट मेना तो ओना को बड़ा लगिन तो ना वीडियो को एहब को मुचारे नेल पे ताबन और जदी चैनल पे नवा गया निथरी नवा चैनल वापे सब्सक्राइब करन खान चैनल सब्सक्राइब कर सुरे बेल आइकन ना ऑल नोटिफिकेशन क्लिक तरा पे हजू कान दिन नोकाना सांताल वीडियो नेल लगिन ते तो दिलाबन चेक साउंड इफेक्ट मेना चलकना साउंड इफेक्ट मेना ओना को बड़ा लगिन ते ना मानसन वीडियो बन नेल लगे ना साउंड इफेक्ट को चलका पे बुझा के कमेंट सेक्शन जरूर ले पे ताबन और ना साउंड आपे आरो हजू कान दिन खाना साउंड इफेक्ट वीडियो को कतनी हजू और यदि ना साउंड इफेक्ट को पे कुछ ना खान दो ना चैनल सब्सक्राइब तरा पे तो मेटा लाइक तरा पे हजू कान दिन और नो साउंड इफेक्ट एगो कतनी हजू ना साउंड ना चैनल दो आपे YouTube रिलेटेड जहां तना डाउट ता ओना को पे नाम दरा और आपे YouTube टैग रिलेटेड वीडियो ना चैनल दो अपलोड तो तेजा वीडियो दो नोडे के मुचादे मातबे सनम को ठन खन बिदेन दिया बाय बाय।